A very warm good morning, my lovely children. Good morning. Can you all hear me, see me? Yes, you can. Perfect. Kaise ho? Welcome to the Locomotion and Movement in One Shot Crash Course that we're going to be doing right now. The NEET 2021 Crash Course. Good morning. Yes, good morning, bachcho. Good morning, good morning, good morning. Kaise ho aap log sab? I hope you're all doing well. You're doing fabulously well for yourselves. Good morning. Perfect. Chalo, shuru karte hain aaj ka class. Bahut epic hai kyunki hum muscular system as well as locomotion we're going to be doing that in one shot with some super awesome slides, and the most important is 3D slides. Good morning, bachcho. Chalo, start kare. Yes, everyone, here we go. Let's get started. And locomotion and movement in one short lecture. Chali. Guys, look at this. Just one day to go. Do you want to see what it is? Yes, you haven't guessed. You haven't really guessed what it is. You still, do you want to see what this is? One day to go for We Ignite. What exactly is We Ignite? Should I show you a glimpse? Should I do that? Yes. चलो ठीक है दिखाते हैं आपको कुछ बड़ा अमेजिंग ओके लेट्स और रुक जाओ 10 मिनट के बाद दिखते हैं 10 मिनट्स के बाद ठीक है पहले दो कॉन्सेप्ट करने के बाद आई विल शो यू पर कुछ बहुत अमेजिंग है एक बार शॉर्ट करते हैं मैं आपको ग्लिम्प्स दिखाती हूँ बट आपको मैं पहले दो कॉन्सेप्ट्स के बाद दिखाऊं ऐसे नहीं यस इसको एक बार शॉर्ट करते यस योर सर्च फॉर द राइट मेंटर सो व्हाट इज अ मेंटर मैं आपको कहां गया हमारा ये देखो व्हाट इज दिस वाणी मैं वैसे क्या लेकर आई है दिस इज समथिंग आई हैव टू शो यू बता मैं आपके लिए ही बनाया सो वी हैव टू रियली शो यू बट दिस विल कम आफ्टर टू कॉन्सेप्ट्स ओके एंड देन आई विल शो यू दिस व्हाट कैन दिस बी आई विल शो इट यू डोंट यू वरी एंड गिव मी 2 मिनट्स Two concepts. Ke baad, I'm going to show you what is this. This is going to be fabulous. And aaj ki classes dekhe, bachcho, we're going to be reading this. Ye muscular system. Main aapko yahan se padhaungi pura. Right? To chaliye class ko shuru karte hain. Woohoo, everyone. But this is coming for you. What is this? And tomorrow, 9 a.m. is the mega, mega, mega launch. Right? Chaliye. Badhte hain aage. Ye kar liya humne present. And let us now move ahead. Wow, We Ignite. Chali guys, so let's get started with today's class. What type of vertebrae do chickens and humans both have that snakes do not have? Anybody? How does this difference affect the appendicular skeleton? Kuch hota hai? What is it? Keel kya hota hai? This is something that you have to tell me, but you got to tell that to me in the comment section. Right, everyone? So, in the comment section, please make sure that you answer what is this and you wait till the end of the session because towards the end of the session, I'm going to be telling you this. Cool? Everyone? Perfecto. Chaliye. So, let's get started, mere pyare bachcho. Let's move ahead. Let's get started and let us now sit and study. Yes. Guys, aaj main karwane wali Plant Kingdom ki NCRT marking in one shot. Backbone, are you sure? Are you sure? Yes, Plant Kingdom ki one shot NCRT marking sharp at 5 p.m. And how do you manage boards? How do you manage prelims? How do you manage NEET, KVPY, journals, projects? Itna kuch hai manage karne ko. And you're just going crazy. Upar se dates announce nahi ho rahi hai. So how can you manage all of this? Monocondyle hai, dicondyle hai. Chalo batate hai. So ye sari cheeze, this is something I'm going to be discussing at 9 p.m. in the evening. You want to get in touch with us? Do that at Vani_Vedantu. That's the Instagram account. Vani Sood for Vedantu. Vani_Vedantu. Right? Do hi Instagram accounts hai. Vani Sood for Vedantu. Vani_Vedantu. So make sure you get in touch with us on the Instagram account or the Telegram account. Jiska naam hai Biotonic for NEET. Sternum hai. And guys, have you all liked, shared, subscribed? Everyone, have you all done that? Yes. Okay. Perfect. So, ek baar ek kaam karte. Let's just, can we have the chats on, please? Ek baar. We'll just close this window and Biotonic kholte hain. Biotonic hamara kahan hai? Ye raha.
एंड अपने आज के इवेंट पे जाते हैं एंड होम पे जाते हैं. इवेंट यहाँ चल रहा होगा एंड इसको क्लोज करते हैं. आप गेस करो वी इग्नाइट क्या है. लेट मी सी कितने बच्चे गेस कर पा रहे हैं वी इग्नाइट क्या है. What is we ignite? किसी ने आज तक किसी ने गेस नहीं किया है. अभी तो गेस कर लो कि we ignite क्या हो सकता है. बता दो तो कल बताना ही है. It's not a test series, personal क्या physics नहीं है. Ignite क्या है. Physics chemistry no. It is physics chemistry and biology, not only physics and chemistry. Don't know. गुड स्टडिंग एट लो प्राइसेस और जीरो प्राइस. लो प्राइस या जीरो प्राइस ये भी बताओ. इरुषि कृतिका अवद्युता पूजा छाया यस गॉर्जी. यू कैन डू दैट थ्रू बायोटॉनिक फॉर टेलीग्राम. टीवी पर ऑलरेडी क्लासेस चल रही है छाया. दीपराज आप बताओ. अमीशा सिंधु कम ऑन किड्स. ओके लेट्स गो बैक हियर. राकेश द्विवेदी जी नहीं. फ्री क्रैश कोर्स नो. इट इज नॉट द क्रैश कोर्स. वो तो वैसे ही चल रहा है. लेट्स क्रैश इट. पृथ्वीराज ने भी डीपी चेंज कर लिया. गाइस वो मैस्कॉट्स वाला डीपी लगा दो. इट इज सुपर ऑसम. केवीपीवाई सीरीज ओके. केवीपीवाई के लिए बहुत हेल्प है. उसमें फिजिक्स के लिए हेल्प है, केमिस्ट्री के लिए हेल्प है, मैथ्स के लिए हेल्प है, बायो के लिए हेल्प है. वॉट इज इट, वॉट इज इट. स्टडी विद मी उसमें है. तो क्या हो सकता है. ऐसा क्या चीज है जो कभी और किसी ने नहीं की. विच इज ओनली एंड ओनली हैपनिंग ऑन वी बायोटॉनिक. अनफॉर्चुनेटली आपने से किसी ने आंसर नहीं किया. तो चलो थोड़ी देर की पढ़ाई करते हैं. लेट्स स्टार्ट स्टडिंग. मेक श्योर दैट ईच वन ऑफ यू इज लाइकिंग शेयरिंग सब्सक्राइबिंग गाइस. इग्नाइटेड माइंड्स यस. व्हाट इज इट, व्हाट इज इट. सो बायोटॉनिक टेलीग्राम ग्रुप जो है बायोटॉनिक फॉर नीट वो ज्वाइन कर लीजिए. यहां तक आपको सिंगल डिजिट रैंक तक लेकर जाना is the aim of We Biotonic right here. And guys, we are going to help you. Jitni aapke roadblocks hai na, isliye main kehti hu guys, crash course is one of the best and the most amazing things. Jitne roadblocks hain, jitne aapke roadblocks hain ki 40 se 140 kaise ho, Eklavya ki tarha single minded dedication se padhai kaise ho, how do we do it is something I want to tell you. Agar ek bar aapko batau ki sirf 20 seats bachi hain. Kal mein 50 admissions ho gayi hain. Sirf 20 seats bachi hain aapko 40 to 140 karne mein. Aur iske liye jo bhi help chahiye wo ignite bhi aapke liye karega. But agar main aapko crash course batau, so the NEET 2021 crash course which Vedantu has launched, we are starting a brand new class at 30% off for just rupees 7000 per day price. 33 rupees jisme 4 hours ki classes hoti hain and 20 seats remaining because 2020 Monday se jo bhi shuru hone wala hai that is already over. So by now aap jab karoge क्रैश कोर्स में जहां 120 सेशंस में आपको पूरा सिलेबस करवाया जाएगा, 10 पार्ट टेस्ट एंड 10 फुल टेस्ट होंगे, फुल पीसीबी विद अनलिमिटेड डाउट सपोर्ट जब तक आपका एग्जाम खत्म नहीं होता तब तक, एंड अनलिमिटेड सपोर्ट ऑफ संडे टेस्ट. कूपन कोड इज जस्ट वन विच यू नीड टू रिमेंबर. इस कोड का नाम है वीडी नीट. कर दीजिए अप्लाई एंड आप यू विल बी एबल टू सेव योर. This is it. Right, everyone? So, this is how you truly can create a revolution by studying physics, chemistry very well with us. Don't miss this opportunity. Let's go to present and let's get started. This is ko kar do bachcho. Yahan par to main aapke 360 aur 360 le aungi. Locomotion and movement ka pehla mind map shuru karte hain. Jaldi se padhai karte hain. Khub josh mein. And what we are going to do is, after that, aaj to bahut kuch aapko show karna hai. राइट ये दो माइंड मैप्स हो जाए उसके बाद आई विल शो यू द बिगेस्ट ट्रेलर. उसको देखकर तो आपको फील आ जाएगी कि यार कल होने क्या वाला है. सो आ जाइए सीलियोरी मूवमेंट्स पे आते हैं. लोकोमोशन एंड मूवमेंट में सबसे पहला जो थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन आता है, नोट्स खोल लीजिए. सबसे पहला जो ट्रिकी क्वेश्चन आता है, दो माइंड मैप्स के बाद कराऊंगी इतनी जल्दी नहीं. पहले होगी पढ़ाई फिर बाद में आई विल शो इट यू. लोकोमोशन एंड मूवमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज आती है वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ मूवमेंट्स आती है बिफोर वी एक्चुअली गो डाउन टू ह्यूमन मूवमेंट्स. सीलिया फ्लैजेला सूडोपोडिया कैसे मूव करता है. सीलियरी मूवमेंट्स स्विमिंग. सीलिया की वजह से स्विम कौन करता है. पैरामीशियम
प्रोपल्शन ऑफ एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स इन यूरिनरी ट्यूब्यूल्स एंड फ्लेम सेल्स. फ्लेम सेल्स से सामान बाहर कैसे जाएगा? प्रोपल्शन ऑफ एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स इन यूरिनरी ट्यूब्यूल्स एंड फ्लेम सेल्स अकर्स इन द इंटरनल ट्यूबुलर ऑर्गन्स लाइन बाय सीलिएटेड एपिथीलियम व्हेन द एग और द जाइगोट हैज टू मूव इन द फेलोपियन ट्यूब. इट हैज टू मूव इन द फेलोपियन ट्यूब द एग द जाइगोट. सीलिया प्रेजेंट इन ट्रेकिया ओविडक्ट वासा इफरेंशिया. मैंने अभी आपको बोला फेलोपियन ट्यूब्स हेल्प इन पुशिंग आउट डस्ट पार्टिकल्स इफ दे आर प्रेजेंट इन द ट्रेकिया. एग्स इफ दे आर प्रेजेंट इन द फेलोपियन ट्यूब्स एंड स्पर्म्स इफ दे आर प्रेजेंट इन द वासा एफरेंस. राइट एवरीबॉडी. हर्षिता विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे बेटा. क्वानोसाइट्स कॉलर सेल्स किसमें होते? क्वानोसाइट्स पिनाकोडर्म अमीबोसाइट्स क्वानोसाइट्स किसमें होते? केतकी कीर्ति निधि जन्वी किसमें होते हैं? क्वानोसाइट्स आर प्रेजेंट इन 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 पॉरीफेरा रीटा. वेल डन. मेंटेन्स अ रेगुलर करंट ऑफ द फ्लूइड यहां पर. तो ये क्या है? क्वानोसाइट्स. दीज आर क्वानोसाइट्स. परफॉर्म लोकोमोशन इन युग्लिना फ्लैजेला अदर फ्लैजेलर प्रोटिस्ट एंड स्पर्म्स के पास होता है फ्लैजेलर मूवमेंट. Helps in circulation of the food in Hydra. Important. देखिए ये paramecium आपका MCQ question आ सकता है. Cilia में आपका oviduct, trachea MCQ question आ सकते हैं. Euglena, quanocytes, male gametes MCQ question आ सकते हैं. Pseudopodia. Leukocytes move करते हैं. Can anyone tell me blood vessels से leukocytes का बाहर आना क्या कहलाता है? It is referred to as diapedesis. Will you please write it down? It is referred to as diapedesis. Please write this down. Diapedesis. So WBCs का बाहर आना diapedesis very important from MCQ point of view. Movement in the amoeba is also pseudopodial. Cardiac muscles. अब types of muscles पे आते हैं. तो मैंने types of movements करवा दी. We did ciliary movement. आपके notes में नहीं लिखा, please लिखिए. Ciliary movements, flagellar movements, pseudopodial movements. Please come to the types of muscles. So you have three types of muscles. Right, Janga ji, Phoenix, Twisha, Manasi, Princey, Rithik. Cardiac smooth, which is present in the esophagus, which is present in the liver, in the gallbladder, in the intestine, and skeletal muscles, which are present in the heart. मैं हमेशा कहता हूँ, इसको थप्पड़ मार के ये नहीं कह सकते अपने आप हाथ मूव कर गया. You can't kick somebody and say यार अपने आप हो गया. No, that's not how it happens. So you have the cardiac muscles. इनमें बहुत कम striations होती हैं striations joined by intercalated disc. ये so दो जो cardiac muscle हैं वो एक दूसरे से डिस्क से जॉइंट होती है. दीज डिस्क अलाउ द कॉन्टेंट अलाउ द मटीरियल टू गो क्विकली फ्रॉम वन टू द अदर. दैट इज योर इंटरकैलेटेड डिस्क. डिस्क विद अ सिंगल न्यूक्लियस इनवॉलंटरी इन नेचर. दे आर नॉट अंडर योर कंट्रोल. अपने आप चलती है. मायोजेनिक होता है हार्ट. इट डज इट ऑन इट्स ओन. स्केलेटल मसल वॉलंटरी है. ये सिलेंड्रिकल मसल्स है. इनके पास बहुत ज्यादा न्यूक्लियस है. मल्टी न्यूक्लियट. न्यूक्लियस पेरीफेरी में होगा. द न्यूक्लियस आर मेनी. द न्यूक्लियस इज प्रेजेंट इन द पेरीफेरी. फाइबर्स बहुत लंबे होंगे. अल्टरनेट डार्क एंड लाइट. डार्क इज कॉल्ड द ए बैंड. लाइट इज कॉल्ड द आई बैंड. क्रॉस मार्किंग और स्ट्राइशंस होंगी. कूल. स्मूथ मसल. स्पिंडल शेप्ड. सेंट्रल न्यूक्लियाई. Very faint striations, involuntary. They are short, has a single centrally located nucleus. Is that clear, Chundu Munnus? Bana do ek bahut bada sa heart on the screen. Bahut bada sa heart bana dijiye on the screen. Right, everyone? Yes, everyone, bata dijiye. Skeletal system are called the skeletal muscles. The muscles which are inside the body are referred to as the smooth muscles.
राइट एवरी वन. सो अब ये देखिए, ये आपकी बॉडी की स्केलेटल और सी मसल फाइबर एंड हाउ. अब फाइनली आपको ये जो दिख रहा है ना, ये यही मैंने आपको करवाना है. दिस फाइनली व्हाट द स्मॉल थिंग यू कैन सी, दिस व्हाट यू कैन सी. देखिए मसल पेरिमाइसियम एपिमाइसियम में आपको पूरा ऐसी फाइनली फाइबर दिखेंगे आपको मसल की. ये दिस इज व्हाट आई रियली नीड टू शो यू टुडे इन अ जिफ, व्हिच आई एम गोइंग टू शो यू लाइक दिस. ये आपको वहां छोटा सा दिख रहा होगा. देखो ये कैसे थिक है, थिन है, राइट. अब मैं आपको यही पूरा दिखाने वाली, राइट एवरीवन. तो इसी को देखिए, आप ये देखिए थिक थिन कैसे, एंड हाउ दे आर गोइंग टू लैच अप टू ईच अदर. सो दिस इज समथिंग व्हिच वी आर गोइंग टू डू. द मोस्ट अमेजिंग थिंग इज दिस, पर इसके लिए आपको थोड़ा और पढ़ना पड़ेगा. ये दिखाना है आपको, पर इसके लिए थोड़ा पढ़ना पड़ेगा. ऐसे नहीं, नॉट सो सून, राइट, नॉट सो सून. ये क्या है पीछे से, व्हाट इज दिस फायर व्हिच इज कमिंग. इसके लिए तो वेट करना पड़ेगा, उसके बाद ही दिखाएंगे. तो चलो पहले इसको पढ़ते हैं, थोड़ा सा और पढ़ाई करें, एंड देन वी आर गोइंग टू बी मूविंग अहेड. चलिए, ये समझ में आ गया. तो अब आप देखिए, यही वो मसल फाइबर जो मैं आपको दिखा रही हूँ उसमें. Can you see this? How? So, ये muscles है, muscle fiber का bundle है, and this is one cell which I'm going to show you in a lot of depth. And then promise, after this slide, I will show you that thing. ठीक है, इस slide के बाद I will show you. Okay, Saurabh जी, point taken आपका. तो सबसे पहले आ जाइए sarcomere पे, sarcolemma पे, मायोसिन पे, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे, पेरिमाइसियम पे, ट्रोपोनिन पे, थिक फिलामेंट, थिन फिलामेंट, ट्रोपोमायोसिन. ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जो डायरेक्ट आपके एमसीक्यू पे आते हैं. सो स्केलेटल मसल का मैं आपको पूरा स्ट्रक्चर करवाती हूँ, हाउ इट कम्स. सबसे पहले बच्चों, स्केलेटल मसल सिलेंड्रिकल शेप की होती है, ये देखो, एंड पेरिफेरल न्यूक्लियस होते हैं. सिलेंड्रिकल शेप, मल्टी न्यूक्लियट, न्यूक्लियस टुवर्ड्स द पेरिफेरी, राइट एवरीबडी. अब जो स्केलेटल मसल होती है उसके ऊपर एक फाइबर होता है, उस फाइबर को कहा जाता है द जेड शेप. ऐसे जेड शेप का, इस टाइप का फाइबर बना लेते हैं, ब्लू कलर से बनाते हैं मान लीजिए. तो एक जेड से दूसरे जेड तक इट इज द कॉन्ट्रैक्टाइल पार्ट ऑफ अ मसल, फंक्शनल यूनिट जो कॉन्ट्रैक्ट करती है. मसल की वो यूनिट जो फंक्शन करती है, जो कॉन्ट्रैक्ट करती है, उसको सार्कोमियर कहते हैं. एमसीक्यू, कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट ऑलवेज एक्सटेंड्स फ्रॉम वन जेड टू अनदर जेड, व्हिच आई एम गोइंग टू शो यू. एक जेड से दूसरे जेड तक कॉन्ट्रैक्टाइल, ये दिख रहे हैं zigzag line. सो मेरे बच्चों, मसल में जो एक जेड से दूसरे जेड तक लाइन होती है, इसको सार्कोमियर कहते हैं. दिस इज द स्मॉलेस्ट कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट ऑफ द मसल. द स्मॉलेस्ट कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट ऑफ द मसल इज दिस जेड टू जेड, व्हिच कॉन्ट्रैक्ट्स, व्हिच इज रेफर्ड टू एज द सार्कोमियर. फंक्शनल यूनिट कॉन्ट्रैक्टाइल, इसमें प्रोटीन्स होंगे, एक्टिन, मायोसिन, ट्रोपोनिन, ट्रोपोमायोसिन. आई एम गोना कम टू दैट. इस स्लाइड के बाद मैं आपको वो दिखाने वाली हूं, द ट्रेलर, सो जस्ट वेट एंड वॉच, राइट. इसके बाद आ जाइए सार्कोलेमा, विच इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन. प्लाज्मा लेमा, सार्को वर्ड इज यूज फॉर मसल, सो सार्कोलेमा, सार्कोलेमा इज प्लाज्मा लेमा, right? It is the muscle membrane. Endoplasmic reticulum, which extends from the nuclear membrane to the periphery, which is of two types, which is referred to as the smooth endoplasmic reticulum or the rough endoplasmic reticulum, जो storehouse of calcium होता है. So endoplasmic reticulum आपका बन जाएगा muscles में sarcoplasmic reticulum. मेरे बच्चों, मैंने हमेशा आपको बताया है कि calcium के दो काम है body में. बताइए क्या काम है calcium के, बताइए मानसी जी, अदिति जी, शिवा जी, फिनिक्सिया, अंगारी, कैल्शियम के कौन से दो काम है? मसल कॉन्ट्रैक्शन, ब्लड कोऑग्यूलेशन. मसल कॉन्ट्रैक्शन, ब्लड कोऑग्यूलेशन, लिखो, ब्लड कोऑग्यूलेशन, मसल कॉन्ट्रैक्शन. सो मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कैल्शियम. द कैल्शियम इज स्टोर्ड इन द सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम. आज तो मैं आपको जो एक्शन पोटेंशियल है ना, कैसे नर्व पे सिग्नल आता है, आई एम गोना मेक यू नेक्स्ट लेवल अमेजिंग एपिक इन दैट, जस्ट वेट, राइट. तो कैसे सिग्नल आएगा और कैसे मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी इज द फंक्शन ऑफ द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास कैल्शियम है, जैसे ही सिग्नल आया इट्स गोइंग टू रिलीज. दोबारा करते हैं, जेड टू जेड फंक्शनल यूनिट सार्कोमियर, मेम्ब्रेन सार्कोलेमा, कैल्शियम का स्टोर हाउस सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम. प्रोटीन्स में हम आने वाले, कनेक्टिव टिश्यू दैट बंडल्स स्केलेटल मसल फाइबर्स. बेटा ये जो कवरिंग है ना,
जो कवरिंग है, जो बंडल्स को कंट्रोल करके रखा है, कवरिंग. माइसियम इज मसल, पेरी मींस आउटसाइड, मायो इज मसल. सो द कवरिंग ऑफ द मसल इज रेफर्ड टू एज पेरीमाइसियम. प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट, एवरीथिंग इज गिवन ऑन वन स्लाइड. ऐसी स्लाइड्स आपने कभी नहीं देखी होंगी, कभी भी नहीं देखी होंगी ऐसी स्लाइड्स. तो अब आते हैं हम प्रोटीन्स पे. बेटा देखो, जो भी थिक है ना, मैं अभी आपको बहुत एक बड़ा सिंपल ट्रिक बताने वाली हूँ, बहुत सिंपल ट्रिक. जो भी थिक है, अनफॉर्चुनेटली हमारे देश में बहुत बॉडी शेमिंग होती है. येस और नो, एवरीबडी हैज फेस्ड बॉडी शेमिंग इन देयर लाइफ. तो ऐसा दिखता है, वैसा दिखता है. सो हमारे इन आर कंट्री लॉट ऑफ बॉडी शेमिंग हैपेंस. जो थिक है ना, थिक को हम मोटा कहते हैं. क्या कहते हैं? मोटा, मोटा. सो थिक बन गया मायोसिन. M for mota, M for myosin, thick. Easy to remember. Yes or no? Thick is mota, myosin. Acting करने के लिए जितने भी actors हैं, actresses आप देखो, वो बहुत पतले होते हैं. मोटे लोगों को chance नहीं मिलता है, even if they are very good actors. Because body shamers क्या कहते हैं? पतले होके आओ. That's bad. That's body shaming. But thin लोग जो हैं, वो acting करते हैं. तो थिन हो गया एक्टिन. इजी टू रिमेंबर. देर आर टू टाइप्स ऑफ फाइबर्स, थिक एंड थिन. नाउ इफ वी गो टू द जिफ दैट वी सी, अगर मैं आपको जो दिखाऊं, जिफ भी दिखाऊं, आपको यहां पे थिक थिन इतना समझ में नहीं आ रहा होगा. हम एक बार उस जिफ पे चलते हैं, फिर मैं आपको पूरा दिखाती हूं. और यहां पर देखो कैसे जिफ से आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा. तो बेटा यहां आ जाओ. ये क्या आपको नजर आ रहा है? एक थिक है और एक थिन है. देखो डायमीटर ही देखो. कैन यू सी? Can you all see this? Thick, thin, thick. Yes, कैसे? Can you see the difference in the diameter? Everybody, आप देखिए इसको. ये देखिए diameter, देखिए इसका difference, देखिए इसका diameter का. ये देखो. Can you see this? Everybody. So are they alternating thick? और बेटा ये देखो, अगर आप इतना देखो, इसको ऐसे रखते हैं थोड़ी देर के लिए, ठीक है? इसको ऐसे रखते हैं. आप बस मुझे इतना बताओ बेटा जी, क्या इस जगह पर overlap हो रहा है? जो मैंने ब्लू कलर से मार्क किया है, क्या यहां पर ओवरलैप हो रहा है? इसको स्ट्रेट ही रखते हैं, इसको मूव नहीं कराते. ये देखो क्या ओवरलैप हो रहा है, आप खुद बताओ. अब इस जगह को आप देखो, क्या ओवरलैप हो रहा है बेटा? राइट, लेट्स जस्ट कीप इट स्ट्रेट, लेट्स नॉट मूव इट प्लीज. तो इसको अगर हम स्ट्रेट रखेंगे, राइट, हां जी, वेरी नाइस. इसको हम अगर हम पूरा फुल स्क्रीन भी करते, राइट, ये देखो अब हमें कितने अच्छे से ये समझ में आने वाला है. ये देखो, इसको हम स्ट्रेट रखते हैं. बेटा देखो, सबसे पहले ये जो है मेरा, ये थिक है, दिखाई दे रहा है आपको? अरे ये देखो कैसे ये मूव कर रहा है, यही कॉन्ट्रैक्शन करेगा. सी अभी करेगा, इट विल मूव ऑन इट्स ओन. ये देखिए, लेट्स डू दिस गाइस, लेट्स डू दिस कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन. ये थिन है और यहां पर क्या हो रहा है बेटा? ओवरलैप. इसमें क्या हो रहा है अब देखो. और ये देखो हेड कैसे अटैच हो रहा है उससे. अब हेड अटैच होगा, सो इट इज गोइंग टू डू. डिड यू अंडरस्टैंड दिस? अब मैं आपको कॉन्ट्रैक्ट करके भी दिखाती हूँ ये, ताकि मैं आपको वैसे समझा सकूं. ये देखिए कैसे, सी हाउ द हेड इज गोइंग एंड हाउ इट इज गोइंग टू देन कॉन्ट्रैक्ट. पहले आप ये देखिए. यस, कैन यू सी दिस? Yes, everybody. तो मैं आपको 3D एक्सपीरियंस सिलेक्ट करके बताती हूं, रुको. One second, guys. I need to shorten this. इसको क्लिक करेंगे हम. एंड इसको ट्राई सिमुलेशन करेंगे. इट्स नॉट हैपनिंग, बट डिड यू अंडरस्टैंड हाउ इट वर्क्स? सी ऊपर से देखो, थिक थिन थिक थिन, कितना अच्छा लग रहा है यार गाइस. How well, and see how it is moving closer. ये pink वाले देखो आपको move करते हुए नजर आएंगे.
हाउ दिस एंड बेटा ये देखो इसको थोड़ा इधर शिफ्ट करेंगे यार दिस इज एपिक बहुत अच्छे से समझ आप ये देखो इसको थोड़ा इधर बेटा ये दिख रहा है आपको ये फाइबर्स दिख रहे हैं इसको स्ट्रेट कर देते हैं एक बार लेट्स मेक इट स्ट्रेट एंड इसको फिर हम पास में शिफ्ट करते हैं ठीक है अब समझ में आ रहा है वाओ कैन यू ऑल सी द हेड कैन यू सी दिस टू मॉलिक्यूल्स एंड दिस तो बेटा अगर मैं आपको यहां पर कॉन्ट्रैक्शन भी बताऊं जो मैं आपको बताने वाली हूं वाओ लुक एट दिस कैसे ये फाइबर्स पास में मूव कर रहे हैं देखो ओवरलैपिंग खत्म हो गई ये देखो दूर चले गए राइट अब मैं आपको ये दोबारा स्ट्रेट करके भी बताती हूं एक बार हम इसको स्ट्रेट कर देते हैं पैन इसको हटा देते एंड इसको एक बार अरे बड़ा ना ये करना बड़ा मुश्किल है बड़ा मजा आज तो फील आ गई एक सेकंड रुको हा ये ठीक है ये ठीक है अगर अब इसको हम यहां नहीं हमें ये नहीं चाहिए हमें ये चाहिए ये वाला ठीक है अब हम देखना तो ये देखो बेटा ये देखो ये थोड़ा जूम कर दो बच्चों को एकदम स्पीड आ जाए नहीं नहीं जूम आउट इन इन हाँ दिख रहा है आपको ये कैसे अटैच हुआ उस पे एंड देन हाउ इट विल स्टार्ट टू मूव इनसाइड यस ऋतिक अब देखो बेटा जो ये है ना जो ये है ये एक्टिव साइट है पर एक्टिव साइट के ऊपर दो लोग बैठे हैं वाओ राइट एक्टिव साइट पे दो लोग बैठे हैं ये कौन है बेटा आपका ट्रोपोनिन सी और उसके बाद है ट्रोपोमायोसिन ये देखो कैसे इस पे अटैच हो गया एक्टिव साइट पे जाकर ये देखो ट्रोपोमायोसिन और ये आपको दिख रहा है कैसे ये फाइबर्स अंदर को मूव करते हैं जो मैं आपको बताने वाली हूं कौन सी लाइन शॉर्टन होती है कौन सी लाइन बड़ी होती है राइट सो ये देखिए करेक्ट ये देखिए ये पास आएगा तो बीच में शॉर्टनिंग हो जाएगी देखो देखो एंड फिर वो अपनी एक्टिव पोजिशन पे चला गया वाओ राइट सो एक्टिव तो कैल्शियम जब सिग्नल आता है ना बेटा कि मसल को कॉन्ट्रैक्ट करना है तो सिग्नल जाता है कैल्शियम के पास और कैल्शियम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से कैल्शियम को रिलीज करवाते हैं एक बार तुम्हारा ये चलने दो है ना तो सिग्नल आएगा कैल्शियम ये देखो कैल्शियम जो है वो ट्रोपोनिन सी पे लग के ट्रोपोनिन सी को और ये देखो दो हेड कैसे दो हेड होते हैं और वो इस पे अटैच होकर इसको आगे को पुल करेंगे देखिए ये देखिए कैल्शियम आया कैल्शियम ट्रोपोनिन सी पे लगेगा ट्रोपोनिन सी को रिमूव कराएगा जो ट्रोपोमायोसिन को पुल करेगा सो दैट द एक्टिव हेड कैन गो इनटू द मायोसिन एंड पुल इट in front did you understand this and they are going to I'm showing you one ye sab mein hoga to uski wajah se the muscle is going to contract yes main fir se samjha dungi aap ye dekhiye main ek bar dobara acche se I will explain it to you you don't worry about it I just want you to see this kaise wo fibers aage ko ja rahe hai And now we will try and do it in the entire. और हमेशा अटैच वो एक्टिव साइट पे होगा एक्टिव साइट को एक्सपोज कौन करेगा कैल्शियम विल एक्सपोज इट सी हाउ दिस ये बीच की स्पेस छोटी होती चली जाएगी सी जब ये पास आएंगे तो ये बीच की स्पेस जो है ये छोटी होती जाएगी दिस आई विल एक्सप्लेन यू अदरवाइज ऑल्सो जनरली सी अब ये देखिए कितना शॉर्ट हो गया बेटा क्या ग्रीन बैंड मूव कर रहे हैं क्या ग्रीन बैंड मूव हुए मुझे इतना बताओ आप कभी नहीं भूलेगा क्या ग्रीन बैंड मूव हुए यस और नो बता दो डिड द ग्रीन बैंड मूव नो इस बात को अपने दिमाग में बिठा लो डिड द ग्रीन बैंड मूव नॉट एट ऑल क्या मूव हुए सिर्फ व्हाट डिड मूव ओनली द पिंक वंस आर मूविंग और ये जो बीच की नैरो स्पेस है देखो यहां ओवरलैप है इस पे ओवरलैप है ये डार्क होगा क्योंकि ओवरलैप है यहां पर ग्रीन पिंक ओवरलैप है और देखिए कैसे हेड उसको आगे पुल कर रहा है ऐसे मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है लाइक दिस देखिए आप देखिए उधर कैसे हेड उसको आगे पुल कर रहा है राइट सो ये जो बीच की जोन है ये तो हमेशा लाइट होगी इट्स ऑलवेज गोइंग टू बी लाइटर बिकॉज देयर इज गोइंग टू बी नो ओवरलैप H zone, CHL, Henson's zone, because there is going to be no overlap. And see how the heads are pulling it. It always moves like this. So it is the pink which is moving, which is the thin. The green, which is the thick, does not move. And the narrow zone or the light zone becomes even more narrower. Iske beech mein ek line hoti hai, jisko M line kehte hain.
एंड ये जो थिन है ना, थिन, ये थिन जो होते हैं बच्चों, ये कोने में जेड से कनेक्टेड है, इधर ऐसा कुछ होता है जिसको जेड लाइन कहते हैं। सी, ये जाके फिर जेड पे लग गए, पर एम पे बीच में कोई नहीं लगी थी। डिड यू अंडरस्टैंड दिस? मजा आया? हार्ट्स कौन बनाएगा, लाइक कौन करेगा? बड़े ही मतलब एक्सट्रीमली शैतान किस्म के बच्चे हैं। वेरी गुड शिवम, यस, द थिन ग्लाइड्स ओवर इट एंड दिस, सी हाउ वो ट्विस्ट हो रहा है, अपनी एक्टिव साइड को एक्सपोज कर रहा है। ये देखो कैल्शियम रिलीज होगा। एक्टिव साइड को कवर किसने किया? अगर मैं इसको बड़ा करके दिखाऊं आपको, तो एक्टिव साइड, इसको थोड़ा ऊपर करेंगे प्लीज, इसको थोड़ा जूम करेंगे, नहीं इसको ऊपर करते हैं ना, यहां से कर दीजिए। हाँ जी ठीक है, चलिए रहने दीजिए यहां से, तो अरे बहुत ऊपर हो गया। और नीचे तो ओरिएंटेशन ठीक कर दीजिए, फिट कर दीजिए। हाँ जी ठीक है, तो ये जो ये है, ये एक्टिव साइड है। इज दैट क्लियर? समझ आया कॉन्सेप्ट? चलो बढ़िया है, बढ़िया। अब इसी के साथ थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, एंड अब तो दिखाना बनता है क्योंकि कॉन्सेप्ट एक क्लियर हो गया है। यस, तो ये दिखा दे, बता दे, डेस्कटॉप ऑडियो में शिफ्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ही बच्चों को समझ में आएगा। फुल स्क्रीन, कुछ तो है जो आपको चाहिए। मेहनत तो आप बहुत कर रहे हो, बट कुछ तो है जो इस तलवार की धार को तेज करेगा, इस देश के हर एक बच्चे को एक लेवल प्लेइंग फील्ड देगा। देयर आर टू थिंग्स व्हिच टोटली नीड टू बी डिस्ट्रॉयड। एवरी सिंगल चाइल्ड शुड बी एबल टू स्टडी फ्रॉम एवरीवेयर एंड एनीवेयर। वी हैव टू ब्रेक डाउन द ज्योग्राफी। कुछ तो है जो आपको चाहिए। मेहनत तो आप बहुत कर रहे हो, बट कुछ तो है जो इस तलवार की धार को तेज करेगा, इस देश के हर एक बच्चे को एक लेवल प्लेइंग फील्ड देगा। देयर आर टू थिंग्स व्हिच टोटली नीड टू बी डिस्ट्रॉयड। एवरी सिंगल चाइल्ड शुड बी एबल टू स्टडी फ्रॉम एवरीवेयर एंड एनीवेयर। वी हैव टू ब्रेक डाउन द जियोग्राफिकल बैरियर्स। आपकी जेब में 2 लाख हो, 20 लाख हो, 50 लाख हो या 200 रुपए हो, ईच वन ऑफ यू शुड हैव द इक्वल राइट टू स्टडी। वी हैव टू ब्रेक द इकोनॉमिकल बैरियर। और आज आफ्टर वर्किंग ऑन दिस कॉन्सेप्ट फॉर मंथ्स, मैं कुछ ऐसा लेकर आई हूँ आपके लिए व्हिच नो अदर इंस्टीट्यूट पेड और फ्री इज गोइंग टू गिव यू। दिस इज समथिंग व्हिच विल ब्रिंग अबाउट अ रेवोल्यूशन इन द वे टीचिंग हैपेंस, नॉट ओनली ऑन यूट्यूब बट every single place. We bring to you something which adds a vision to your mission. We bring you something which intervenes jahan par aap falter karte ho, jab aap giro, jaise giro, exactly according to your needs. So bachcho, let's ignite your dreams, fuel your mission with our vision, help you in achieving your dreams by breaking all barriers. What can it be? What can it be? Yes, how is it? Guys, kya hai? Abhi tak bhi pata nahi chala. You've not come to know what it is? No? But this is something which is, matlab, next level epic. Theek hai? Chalo, toh thodi padhai karte hain, mazedar si, and then we will come back to it. You know when it is coming. You know, guess करना है आपको ये क्या है, and it is coming today in the evening. चलिए, तो अब आपको ये समझ में आया? अब मैं आपको यहां पर समझाती हूं व्हाट एग्जैक्टली आर वी गोइंग टू बी टॉकिंग अबाउट। यस, चलिए तो गाइस देखिए, सबसे पहले मसल सेल का बंडल होता है ये, तो फाइबर को क्या कहते हैं? मायोफिब्रिल। व्हाट आई शोड यू देयर इन द यू नो 3D वे वाज द मायोफिब्रिल। गेस करते रहो क्या है, आई एम नॉट गोइंग टू टेल यू, वो तो कल ही पता चलेगा। ये आपका स्केलेटल मसल फाइबर है। व्हाट इज दिस? योर स्केलेटल मसल फाइबर, जो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं, आउटर मोस्ट कवरिंग सार्कोलेमा, इट विल ऑब्वियसली हैव अ लॉट ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया बिकॉज इट रिक्वायर्स एटीपी टू बी एबल टू डू यू नो टू बी एबल टू मेक एनर्जी। द साइटोप्लाज्म इज कॉल्ड सार्कोप्लाज्मा। फ्रॉम द टॉप, अगर आपकी मसल ऐसे होती है, अंदर ऐसे नेटवर्क होता है,
And this network of the endoplasmic reticulum is referred to as the sarcoplasmic reticulum. Right, everybody? Yes, it is called the sarcoplasmic reticulum. Sarcoplasmic reticulum जो आपका है वो calcium storage site है. It stores calcium which will help in muscle contraction. तो अगर आप इसको ध्यान से देखो बच्चों, you do have the thick, thin filaments और कई जगह पर यहां पर जैसे अगर आप देखो इस जगह पर ओवरलैप हो रहा है और जिस भी जगह पर ओवरलैप होगा जैसे इस जगह पर वो डार्क अपेयर होगी, जहां ओवरलैप नहीं है वो लाइट अपेयर होगी और लाइट वाले थिन एक्टिन फिलामेंट्स के बीच में यू हैव द जेड शेप. सो मसल, मसल इन बंडल्स, बंडल्स आर कॉल्ड द मसल फाइबर्स और सेल्स एंड दे हैव द मायोफिब्रिल्स. राइट, तो अब हम एक बार इन थिक थिन फिलामेंट्स पे दोबारा आते हैं बच्चों. थिक फिलामेंट को मायोसिन फिलामेंट्स कहते हैं. And they have multiple heads. Did you see the heads? Did you see the myosin heads, which project from the center of the sarcomere? So there are these heads which are there. Thin strands of actin and its troponin tropomyosin complex. ये याद है आपको? ये दिख रहे थे आपको? ये और ऐसे दो गोले लगे हुए थे. So thin is of actin, if you remember. करेक्ट. और थिन इसपे क्या लगा है? इसपे एक्टिव साइट्स हैं. एक्टिन पे क्या है? एक्टिव साइट्स. एक्टिव साइट्स पे कौन लगेगा आके? दिस इज द एक्टिव साइट. हु विल कम एंड अटैच? मायोसिन हेड. एक्टिव, पर एक्टिव साइट को क्या किया हुआ है? क्लोज. किसने क्लोज किया है? ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन ने. राइट एवरीबॉडी? सो मायोसिन प्रोटीन जो आपका, यू नो, इट विल बी लाइक दिस एंड इट विल फाइनली हैव टू हेड्स लाइक दिस. Troponin and tropomyosin. तो troponin आपके calcium से लगेगा. When the signal comes for muscle contraction, troponin binds to calcium. It pulls out the troponin, which is bound to tropomyosin, and tropomyosin will be pulled out, exposing the active site. Right? चलिए, let us now move ahead. ये हमने कर लिया. अब ये देखो. So, इससे आप वो रिलेट कर पा रहे हो, हेड, थिन फिलामेंट, जेड चेन, राइट? आई इज सपोज टू बी लाइट. क्यों आई लाइट है बच्चों? व्हाई इज आई सपोज टू बी लाइट, कोई मुझे बताएगा? बिकॉज आई स्टैंड्स फॉर आइसोट्रोपिक. आइसोट्रोपिक का मतलब ही होता है विच अलाउज अ लाइट टू पास. आई स्टैंड फॉर आइसोट्रोपिक विच अलाउज अ लाइट टू पास. ए स्टैंड फॉर एनआइसोट्रोपिक, थिक, इट डज नॉट अलाउ द लाइट टू पास. सो एक्टिंग थिन फिलामेंट, मायोसिन thick filament, I is light colored, isotropic, will allow the light to pass, A band has overlapping actin and myosin. इस overlap की वजह से वो dark appear होगा. This overlap will make it dark. Overlap. और बेटा यहां पर बीच में मैं लिख देती हूं नो ओवरलैप. और बच्चों क्या आपको इस थिक में ये हेड्स नजर आ रहे हैं? राइट. और क्या आपको ये जेड टू जेड नजर आ रहा है? तो ये आपका ए बैंड है. ए बैंड की जो लाइट एरिया है उसको एच जोन कहते हैं, हैंसन जोन, जिसके बीच की लाइन कहेगी एम लाइन. क्लियर है? एंड हाउ? ये ऐसे करेगा. अब तो नहीं भूलेगा ना? अब तो नहीं भूलेगा? सब बच्चों को याद रहेगा? How it's going to pull like this? 3D dekha tha? It's going to pull it inwards. Right? Santa Claus bhi aa rahe hai, humare liye koi gifts lekar aaye. So we'll talk about it. Ek bar dobara gif dekh le. Fatafat se one last time we will see that. And then we will move on to the excretory system. Matlab locomotory system. Right? Hanji Rajika. Ye dekhiye. Ye aapka thick, thin. And ye thick ke myosin. Myosin ke heads pull kar rahe hai. तो यहां पर कौन है? ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन. कैल्शियम रिलीज हो गया एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से और ये जो आपका एच जोन है ये कम होता चला जा रहा है. बीच की लाइन एम, देखिए कितना कम हो गया. कौन मूव कर रहा है बच्चों? लेजिट लिट देवियांशु, समझ आ गया? आज के बाद नहीं भूलेगा. कौन मूव कर रहा है? द थिक इज नॉट मूविंग, द थिन इज मूविंग. चलिए, लेट अस नाउ मूव अहेड मेरे बच्चों. आगे बढ़ते हैं, जल्दी से आगे बढ़ के फटाफट से एमसीक्यूज सॉल्व करने. हमें कल तो मिलकर एमसीक्यू सॉल्व करने हैं. एंड बहुत इंपॉर्टेंट है, पिंक और ग्रीन मत लिखाना एग्जाम में. थिक एंड थिन है, ठीक है?
चलिए अभी हमें स्केलेटल सिस्टम का भी काफी काम करना है, सो लेट्स क्विकली मूव ऑन टू दैट गाइस. Because it's Christmas and this year has been very tough for so many people, right? And मेरे को ना हमेशा लगता है जो मैं वीक नाइट की भी बात कर रही हूँ ना बच्चों, तो मुझे हमेशा लगता है कि यार मेरे को मतलब literally मुझे when I look at you, I look at this and I don't look at anything else. I look at your dreams, I look at your faces with eyes shining, wanting to achieve something, not wanting to put a pressure on your parents. खुद करना चाहते हैं, I know that वो reality है. मम्मी पापा को कुछ नहीं बोलना चाहते हो, you want to achieve, you want to make them happy. Trust me when we say this is what will give them happiness. कुछ भी करो. And मेरे को पता है आपको डिमांड करना ही नहीं अच्छा लगता, आपको कुछ बोलना ही नहीं अच्छा लगता, आपको लगता है कि यार कब हम, when will I start doing something, when will I be like wow that I am doing. So this is what you want guys, and trust me this year has been tough, businesses have shut down, it's been a challenging year for most of us, but padho guys. And main hamesha aapko bolti hu yaar do cheezon mein aap weak reh jate ho bio wale bachcho, and I can relate to it because I've been teaching bio for 10 years. I know aapki weaknesses, but when you know as an institute we are really focused, we ignite, aap dekhna aapko kitna help karega bachcho, and we ignite is like matlab totally ek paisa nahi lenge yaar. अच्छे से पढ़ाएंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री का भी कुछ करेंगे, कुछ बहुत ऑसम कर रहे हैं. बट गाइस टेस्टिंग राइट, वीक नाइट इज नॉट टीचिंग, कुछ और है, इट्स नॉट रियली टीचिंग. मैं बता नहीं सकती, मैं कल बताऊंगी आपको क्या है. यस बट पढ़ो यार, आप पढ़ो, बहुत अच्छे से पढ़ो, बिकॉज आपने डॉक्टर बनना है और उसके लिए फिजिक्स केमिस्ट्री के बिना आप कभी भी नहीं पढ़ पाओगे. हमेशा याद रखो कि आपका जो रिस्क है ना वो फिजिक्स केमिस्ट्री, और वो इतना बड़ा रिस्क है कि आपको उसको सॉल्व करना पड़ेगा. एंड ट्रस्ट मी, यू सिटिंग ऑन अ टाइम बॉम्ब. आप देखिए जेई की डेट्स आ चुकी हैं, आपको भी मेहनत करनी है. एनी टाइम अगर आपकी रैंक्स यू नो डेट्स आ जाएंगी, देन यू रियली हैव टू वर्क हार्ड फॉर फिजिक्स एंड केमिस्ट्री. नाउ ईयर खत्म हो गया, अब न्यू ईयर रेजोल्यूशन दे दो यार कि मैं फिजिक्स केमिस्ट्री को नहीं छोड़ने वाली, एंड आई विल डू वेरी वेरी वेल. ये जो इनएक्शन है ना, व्हेन यू डोंट डू इट, दैट इज ऑलवेज ग्रेटर देन द मिस्टेक. But don't keep sitting on it. Promise karo mujhe, last 1 week bacha reh gaya hai of your class 12th and 11th. Last week this year has come. Don't take inaction. Absolutely, Abhyuta, take action. Kuch to karo. Ye zindagi bhar ka matlab wo ban jayega yaar ki hum kuch kar nahi paaye, the price of inaction. So don't do that. Please focus, please study. And what have we got for you? What can I help you in this? What can Vedantu help you in this? I can give you 50% off to make sure that you study. Exactly 50% off. Jisme aapko puri classes, and guys, this is one of the best memberships because this will not be one course. Vedantu pe at a time 20, 30, 40, 50 कोर्स चल रहे होते हैं. यू गेट एक्सेस टू अटेंड ऑल कोर्सेज. Vedantu पे एट अ टाइम 200 टीचर पढ़ा रहे होते हैं. यू अटेंड ऑल द क्लासेस. 100-100 माइक्रो कोर्स चल रहे होते हैं. टेक माइक्रो कोर्सेज. 4-4 5-5 रिविजन लेक्चर्स चल रहे होते हैं. 10-10 क्रैश कोर्स चल रहे होते हैं. दिस इज योर एंट्री टू एवरीथिंग दैट यू कैन डू. Right, full syllabus structured in a way, tests, assignments, MCQs, crash courses, test series, unlimited at exactly 50% off. और आपको पता है crash course पे भी बहुत बड़ा ऑफर है. तो मैं आपको एक बार दिखा दूं before we move on to the muscular system कि कैसे आपने, how are you going to take the pro membership. तो अगर आपको pro membership लेनी है, आपको जाना होता है vdnt.in/ytpro. तो आप अगर लेक्चर के नीचे ही जाएंगे ना, यहाँ पर ये प्रो मेंबरशिप का लिंक होता है और ये क्रैश कोर्स का लिंक होता है. आप इस पर क्लिक कीजिए 12 नीट यूजी, ये आ गया यहाँ पर. एंड यू विल आल्सो गेट योर टीचर्स क्रैश कोर्स की सारी अनाउंसमेंट्स. प्रोसीड टू पे, कोड मत भूलिएगा बच्चों प्लीज, ताकि ऑफ ना कैंसिल हो जाए. एंड अप्लाई एंड यू गेट अप्लाई. अच्छा वीडी प्रो है यहाँ तो, सो बैकस्पेस कर लेते हैं, माउस से बैकस्पेस कर सकते हैं हम, राइट. और यस हम अप्लाई कर देते हैं प्रो. ओके प्रो, ओके हमारे वॉलेट में तो लगते ही है कोई. चलिए आपको दूसरी दिखा देते हैं. तो यहां से चले जाइएगा बीडी प्रो, आप अप्लाई करेंगे ऑफ मिल जाएगा. कूल, तो पता ही होगा. चलिए एनीवेज, तो अभी क्लास शुरू करें. माई नीट प्रो नहीं है, वीडी प्रो है अमरीश. आ जाओ क्लास में. तो ये रही हमारी क्लास, है ना, हम स्केलेटल सिस्टम की तरफ जाते हैं. बेटा ये क्लिक नहीं हो रहा है, तो रिफ्रेश कर लेंगे तो शायद क्लिक हो जाए, बट नेवर माइंड. अब हम आते हैं मैकेनिज्म ऑफ मसल. ये दिख रहा है आपको, देखो कैल्शियम आया, कैल्शियम ने जाके ट्रोपोमायोसिन ट्रोपोनिन सी को हटाया. देखो कैसे एक्टिव साइट्स एक्ट,
अटैच हो जाएंगी एंड फटाफट से ये इट विल गो अप, ये अटैच होगा जैसे मैंने आपको दिखाया था और ये इसको आगे को पुल करेगा. कैन यू सी दैट? कैन यू ऑल सी दैट? यस, परफेक्ट. सो मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन. और बच्चों जीरो से स्टार्ट कुछ नहीं होता, आप अगर अभी भी स्टार्ट करोगे ना, आप अभी भी मेहनत करके कर सकते हो, बिकॉज आपको आता है, आपको बेसिक्स आपके स्ट्रॉन्ग है. चलिए अगले 15 मिनट्स में मैं आपको लोकोमोशन पूरा करवा देती हूँ. अब आप ध्यान से सुनिए, सिग्नल आया, इस सिग्नल के यहां पर सिग्नल जो ये है ना, ये इसने क्या रिलीज कर दिया? न्यूरोट्रांसमीटर एसिटाइलकोलिन. एसिटाइलकोलिन अंदर आता है जब, तो वो एसिटाइलकोलिन मसल पे जाकर कैल्शियम रिलीज करता है. इस फ्लो चार्ट को बनाइए और ये कैल्शियम ट्रोपोमायोसिन और ट्रोपोनिन सी को हटाता है, जिसकी वजह से एक्टिव साइट एक्सपोज होकर मायोसिन अटैच हो जाएगा. जॉइंट्स भी करेंगे जाइवल. इंपल्स फ्रॉम द सेंट्रल नर्वस सिस्टम पहुंच गया आपके न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे. न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे इंपल्स ने एसिटाइलकोलिन रिलीज किया, इसने एसिटाइलकोलिन रिलीज किया, इसने एसिटाइलकोलिन मेम्ब्रेन के ऊपर गया, मेम्ब्रेन के अंदर जाकर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से कैल्शियम रिलीज कराया, बहुत इंपॉर्टेंट. कैल्शियम जो है वो ट्रोपोनिन से बाइंड हो गया और ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन को हटाकर उसने मायोसिन हेड और एक्टिन को अटैच करवा दिया. एंड दिस इज हाउ, नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. दो चीजें आपको यहां पर याद रखनी है जो एमसीक्यू के फेवरेट क्वेश्चंस हैं. ये देखो ये कैसे पास आ रहे हैं, पिंक एंड ग्रीन ही बने. ये एमसीक्यू कितनी बार आपने ये एमसीक्यू में देखा है? दे स्लाइड टुवर्ड्स द सेंटर, बट सबसे इंपॉर्टेंट है एच जोन डिसअपियर करती है. आपने देखा था एच जोन कम हो रही थी, एमसीक्यू. एंड आई बैंड गेट शॉर्टन, ए बैंड रिटेन द लेंथ. कितने बच्चों को ये अभी कभी नहीं भूलेगा, प्लीज हार्ट्स बनाओ. एच जोन डिसअपियर हो गई, ये देखो ओवरलैप हो जाता है, एच जोन डिसअपियर, एमसीक्यू. एंड आई बैंड शॉर्टन, आई बैंड शॉर्टन, ए बैंड रिटेन द लेंथ. और जो ये आपका ये हेड है, दिस हेड टू अटैच, इट इज अ एक्टिव प्रोसेस, इट रिक्वायर्स एटीपी. The power stroke, when the head goes and gets attaches, it's called the power stroke. The power stroke releases, it requires ATP. Is it clear? And jab wo ATP or ADP or inorganic phosphate ko release kar dega, then it's going to go back to its original position. Right? Can we come to the divisions of the skeletal system and be quickly done? Yes, with the skeletal system, kya kehte ho bachcho? Ready? Perfecto. So divisions of the skeletal system. 206 bones with joints and connective tissue. Appendicular skeleton, axial skeleton. So ye raha aapka division of your skeletal system. Sabse pehle aapko pata hona chahiye, jo blue color mein dikh raha hai na, wo aapka axis hai, your axis of the body. That's called your axial skeleton. Aur jo attachments hai, that's called your appendicular skeleton. Maine bahut achhe charts banaye hai. In charts ke basis pe aapko everything will become clear. Ye jitne words hai na, ये जितने वर्ड्स हैं, ये सारे एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट है. एक बार फटाफट कराती हूँ, देन आई विल मूव ऑन टू दी ब्यूटीफुल जिप्स जो हमने ब्यूटीफुल आपके लिए 3D मॉडल्स लेकर आए हैं. सबसे पहले स्कल पे आइए, लोअर जॉ, मैंडिबल एमसीक्यू आता है, मैक्सिला अपर जॉ, चीक बोन को कहते हैं जाइगोमैटिक बोन, नेजल बोन, वोमर इज अ पार्ट ऑफ द नेजल सेप्टम विच इज इनसाइड, आई विल शो यू इन द 3D एसेट. आईज की जो बोन्स होती है यहां पर, विच हेल्प इन टीयर्ड लैक्राइमल ग्लैंड, जो टीयर ग्लैंड के पास होती है, उनको कहते हैं लैक्राइमल ग्लैंड की लैक्राइमल बोन्स. वर्टिब्रे होते हैं 33, सर्वाइकल 7, थोरैसिक 12, एमसीक्यू वेरी इंपॉर्टेंट, लंबर 5, सेक्रम 5, कॉकीजियल टेल बोन 4, फ्यूज्ड इनटू 1. सो सेक्रम के 5, फ्यूज्ड 1, कॉकीजियल 4 ऑफ देम आर फ्यूज्ड एज 1. रिब केज पे आइए, So, आपका ये पता है, ये पॉइंटेड पॉइंट कहलाता है ज़िफी स्टर्नम, ज़ाइफॉइड प्रोसेस. नहीं पता लिख लीजिए, आई विल शो यू ऑल ऑफ दिस. तो 7 पेयर्स ऑफ ट्रू रिब्स जो वर्टिब्रल कॉलम से स्टर्नम पे लगते हैं, 7 पेयर, राइट? 3 पेयर्स ऑफ फॉल्स रिब्स, 8 9 10 एंड 11 एंड 12, 2 पेयर्स ऑफ फ्लोटिंग रिब्स. अपेंडिकुलर स्केलेटन कंसिस्ट ऑफ 126 बोन्स दैट एंकर द अपेंडेजेस.
appendages are to upper limbs and to lower limbs. तो ये आपको facial bone दिख रही है, यहाँ पर इतना feeling नहीं आ रहा होगा. Let us look at the 3D asset. और फिर आप देखिए nasal, zygomatic, maxilla, mandible में आपको कैसे समझाती हूँ. इसको short करेंगे हम, तो फिर automatically we will be able to see it. मैं आपको दिखा दूँ. ये तो हमारा structure है. ये देखिए. Right. So I will try. ये आपकी zygomatic bone है, ये आपका mandible है, ये आपका ऑर्बिट है, ये नेजल बोन है, ये मैक्सिला है, ये मैंडिबल है, ये फ्रंटल बोन है, ये टेम्पोरल बोन है, टेम्पोरल, ये पेराइटल बोन है, पेराइटल टू पेराइटल हाफ, फ्रंटल हाफ, पेराइटल हाफ, ऑक्सीपिटल, टेम्पोरल, मैंडिबुलर, मैक्सिलरी, नेजल सेप्टम. Right, everybody? Zygomatic. This is called your mastoid process. Is that clear? Yes? You remember the khopri? ये रहा foramen magnum. तो ये आपको पता है ये maxillary bone है, maxilla. Right? So I think ये तो आप लोगों को अभी by heart हो चुकी होगी. Right? ये भी बेचारा spin कर रहा है. मैं कितना भी biotonic में घूमूंगा. Yes? He's having fun. I love being biotonic. Ding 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 is having a party time. Yes, Karan, मैं कितना बच्चों अभी तक तुम मेरे को maths वाले भी याद कर लेते, तुम नालायकों मुझे याद नहीं कर पाए. कितनी बार वाली मैम पढ़ाएगी, ये देखो बेचारा घूम रहा है, ding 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 ding, headbang कर रहा है. इसको headbanging कराए? Yes, चलो इसको concert attend करवाते हैं किसी का. किसका concert? Headbanging है. राइट कर रहा है हेड बैगिंग. क्या कहते हो? यस, अभी इतना घुमा ये कि इसका मुझे लगता है पेरिलिम्फ एंडोलिम्फ मिक्स हो गया, इसको चक्कर आ गया. यस, पूरा बेचारे इसका मिडल ईयर में पूरी मिक्सिंग हो गई पेरिलिम्फ एंडोलिम्फ. चलिए आ जाइए. तो ये भी आपको पता है कि आपका जाइफॉइड स्टर्नम है जो ब्लू कलर के, वो आपके कॉस्टोकॉन्ड्रल कार्टिलेज है. एपिक. अब इससे क्या कराए? धक धक धक. Yes. उसको तो हमने हेड बैंगिंग कराई थी, इससे क्या स्टेप कराए बताओ. यस, एथमोइड यहां होती है बेटा. ये कान के पीछे बहुत एक स्ट्रॉन्ग बोन्स होती है. ठीक है, आ जाओ. तो ये रहा आपका, ये आपका जाइफॉइड प्रोसेस. राइट, इसके ऊपर यहां पे आपका क्लैविकल होता है. इस पार्ट को मैनुब्रियम स्टर्नाई कहते हैं. ये आप देखिए, ये सेवन पेयर्स आपकी ट्रू होती है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ये तीनों फॉल्स है क्योंकि 7 पे अटैच होती है. और 11, 12, ये दिख रही है दो फ्लोटिंग रिब्स. ये देखो 11, 12, दो दिख गई आपको फ्लोटिंग रिब्स, दो फ्लोटिंग रिब्स 11 and 12. ये तीन आपकी फॉल्स और 1, 2, 7 आपकी ट्रू रिब्स. राइट एवरीबॉडी. सो आई थिंक इसमें तो कुछ है ही नहीं कि आपको कुछ ना समझ में आए, इस टाइप का कुछ इसमें नहीं है. वर्टिब्रल कॉलम आपका ये रहा. अभी मैंने आपको काफी अपेंडिकुलर स्केलेटन्स कराने हैं. ठीक है प्रथमेश, बहुत सिंपल है, हमने बहुत बार देख लिया है ये. एंड ये रहा आपका वर्टिब्रल कॉलम. आपको ये नीचे फ्यूज्ड बोन्स दिख रही हैं, ये फ्यूज्ड बोन्स आपको मैंने दिखा दी है. 5 और 4 फ्यूज्ड बोन्स होती है. राइट, ब्लू कलर का आपका कॉस्टोकॉन्ड्रल जॉइंट होता है बेटा. जैसे यहां पर फाइब्रोकार्टिलेज है ना, ये देखिए, ये डिस्क जिसे कहा जाता है आपका वर्टिब्रल कॉलम के बीच में फाइब्रोकार्टिलेज, वैसे ही रिब्स. स्टर्नम पे रिब्स कैसे अटैच होंगी? स्टर्नम पे रिब्स, बोन्स ब्लू कलर की नहीं है बेटा, स्टर्नम पे रिब्स कैसे अटैच होंगे देख लेते हैं. तो ये स्टर्नम पे रिब्स कैसे अटैच होंगी आपकी बताओ. ये आपका कार्टिलेज होता है, कॉस्टोकॉन्ड्रल कार्टिलेज. समझ में आया? ये आपका कार्टिलेज है जिसका नाम है आपका कॉस्टोकॉन्ड्रल कार्टिलेज, हाइलिन कार्टिलेज है ये आपका. और जो आपका ये रिब्स है ना, ये बायसेफेलिक होती है, दो हेड्स होते हैं. इट इज रेफर टू एज बायसेफेलिक. एक बार उससे भी पूछ लेते हैं क्या कर रहा है वो बेचारा. राइट, तो कहां गया ये? तो अभी तक हेड बैंगिंग कर रहा है. इसको रॉक म्यूजिक बहुत पसंद है, तो अभी तक बेचारा लगा हुआ हेड बैंगिंग कर रहा है. यस, क्या कहते हो? कह रहा है अभी मेरे बायोटोनियंस को सीट ले आओ. ले, मैं, मेरी आंखें धस गई तुम्हें पढ़ाते पढ़ाते, अभी तो पढ़ लो. यस, मेरा नाक गायब हो गया. वोल्डेमॉर्ट नहीं लग रहा ये? लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट. क्या कहते हो, लग रहा है ना?
पढ़ लो अदरवाइज मैं डेथ ईटर्स भेज दूंगा। अपने आप ही घूम रहा है बेचारा, अपने आप ट्विस्ट कर रहा है, मैं दुखी हो गया है। यस कहता कितनी बार आ चुका हूं मैं, पढ़ते ही नहीं हो, अपने आप ट्विस्ट टर्न कर रहा है बेचारा। इसकी कितनी शक्ल से नहीं लग रहा, ऐसे डांस किया हुआ है, अभी मैं तुम्हें तुम्हारा खून पी लूंगा टाइम्स, अब तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तो ये आपको पता चल गया बच्चों, फ्रंटल बोन, मैक्सिलरी बोन, मैंडिबुलर बोन, एथमॉइड बोन, टेम्पोरल बोन, ये एक्सटर्नल अकुस्टिक मियाटस है आपका। यस एवरीबॉडी, तो ये मास्टॉइड प्रोमिनेंस होती है आपके स्कल की, जाइगोमैटिक बोन है आपकी, नेजल बोन्स हैं। सो आई थिंक दिस इज 100% क्लियर। और जितने ये स्मॉल स्मॉल होल्स दिख रहे हैं, इनसे ऑटोमेटिकली नर्व्स बाहर आती है, विच आर द क्रेनियम के अंदर। सो ये आपका थोरैसिक वर्टिब्रा, कॉस्टोकॉन्ड्रल जॉइंट्स मैंने आपको दिखा दिया, कॉस्टोकॉन्ड्रल कार्टिलेज, कॉस्टल शॉर्ट फॉर्म है, फुल फॉर्म मैंने आपको बता दिया, कॉस्टोकॉन्ड्रल कार्टिलेज, टू पेयर्स ऑफ फ्लोटिंग रिब्स 11 एंड 12, 8 एंड 9 फिट फॉल्स रिब्स, टू रिब्स मैंने आपको बताया, 7 सर्वाइकल, 12 थोरैसिक, लंबर सेक्रम, कॉकीजियल, कितने अच्छे से आपको कॉकीजियल शो किया था। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज फाइब्रोकार्टिलेज हियर, हाइलिन कार्टिलेज हियर, द डिस्क्स आर नथिंग बट फाइब्रोकार्टिलेज, ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज पे आ गया है, देख लो राइट, रिब्स 12, स्टर्नम 1, हायोइड बोन विच इज नॉट कनेक्टेड विद एनी अदर बोन ऑफ द बॉडी, हायोइड, हायोइड बोन, हायोग्लॉसस membranes होती है, geniohyoid, right muscles होती है, hyoid bone is the only bone which is not connected to any other one, smallest bone, malleus incestapes, auditory ossicles, 6, 3, 3, cervical, thoracic, lumbar, sacrum, cochlear, tailbone, maxilla, palatine, दो जो बीच में fused है, दो maxilla नहीं होते, दो bone होती है जो बीच में fused होती है, palate, zygomatic arch, दो cheek bones, lacrimal bone, nasal bone, vomer, inferior nasal concha is nothing but a bone of the nose, mandible is 1, frontal, 2 parietal, occipital 1, 2 temporal, ethmoid मैंने आपको दिखाई, sphenoid, right? समृद्धि जी आ जाइए आप अपेंडिकुलर स्केलेटन पे, यहां पे तो बड़ा ही कंफ्यूजन होता है, जैसे बॉल एंड सॉकेट जॉइंट है ये राइट, तो अपेंडिकुलर स्केलेटन पे आ जाइए। सो बेटा पेक्टोरल गर्डल्स आपका ये है, पेल्विक गर्डल ये है, दिस इज योर पेक्टोरल गर्डल, दिस इज योर पेल्विक गर्डल। पेल्विक गर्डल में मैं हमेशा मिथुन चक्रवर्ती का नाम लेती हूँ, ही इज वेरी गुड डांसर, तो उनका पेल्विक गर्डल बड़ा ही शानदार किस्म का है राइट, पेक्टोरल गर्डल, क्लेविकल्स, ये दिस इज योर पेक्टोरल गर्डल राइट, यू विल बी एबल टू मूव दिस हियर राइट, एक्रोमियन प्रोसेस होता है पेक्टोरल गर्डल में, क्लेविकल होता है एंड स्कैपुला, स्कैपुला इज अ ट्रायंगुलर शेप बोन हियर, द शोल्डर बोन, स्कैपुला, स्कैपुलरी ब्लेड, ये रहा, ये बॉल एंड सॉकेट जॉइंट है, वेयर द हेड ऑफ द ह्यूमरस गेट्स इनटू द बॉल एंड सॉकेट जॉइंट राइट एवरीबॉडी। अपर लिम्स, ह्यूमरस, रेडियस अल्ना, कार्पल 16, metacarpal 10, phalanges are 28, is that clear? Thanks Sindhu ji, please इनको याद रखिए, humerus, radius ulna, radius ulna, एक इधर दो दो दो, carpals, metacarpal, phalanges, coxa is the hip bone, and the hip bone are also referred to as the innominate bones, बहुत छोटी छोटी bones है, so you will have the ilium, ischium, pubis, and the two pubics are joined together with each other, ilium, ischium, pubis, ilium, ischium, pubis, right? Lower limbs पे आ जाइए, femur, femur का भी जो head होता है वो यहाँ पर आकर अटकता है, acetabulum, right? Femur 2, patella, kneecap, ये seed shape bone होती है, patella, tibia and fibula in the leg, tarsal is your ankle, just like your carpal, you have tarsals, metatarsals and phalanges, is that clear bachcho, yaad rahega ye sab aapko, to ye dekhiye ye kya hai aapke, humerus, trochlea, the joint, radius ulna, carpal, metacarpal, phalanges, to ye raha aapka wrist joint, ye raha metacarpals aur ye rahe phalanges राइट, इनके नंबरों पर ही क्वेश्चन आते हैं, यहां पर है टार्सल, मेटाटार्सल, फैलेंजेस, यू विल ऑब्वियसली हैव द बॉल एंड सॉकेट जॉइंट अगेन, फीमर, पटेला इज अ सी शेप बोन, फिब्युला, टीबिया, टार्सल्स, मेटाटार्सल्स, फैलेंजेस, नेवर गेट कंफ्यूज बिटवीन कार्पल, मेटाकार्पल, फैलेंजेस, टार्सल्स, मेटाटार्सल्स, फैलेंजेस, ऑब्वियसली पीडीएफ विल बी अवेलेबल, प्यूबिक सिम्फाइसिस, द इश्चियम एंड द इलियम,
एंड अब आपको बता देती हूँ, द चिकन्स एंड ह्यूमंस हैव सर्वाइकल वर्टेब्रे, स्नेक्स डू नॉट, बिकॉज फोर लिम्स फॉर्म एट द बाउंड्री बिटवीन सर्वाइकल एंड थोरैसिक वर्टेब्रे. सो स्नेक्स लैक four limbs. We have the cervical vertebra. We have a neck which is there in our body. जाते जाते मैं आपको एक बार दोबारा ट्रेलर बता देती हूँ और मैं आपको ये बता देती हूँ बच्चों, the crash course which is starting from Monday. एक बार हम crash course बच्चों को दिखा देते हैं. उसमें सिर्फ और सिर्फ 20 seats बची हैं guys. Don't miss this opportunity to study from the best teachers. सिर्फ 20 seats बची हैं. इसका जो code है वो आप याद रखिएगा कि इसका जो कोड है वो आपका VD नीट है कोड गाइस. और ऐसे आपको क्लासेस मिल जाती है, देखो वाणी मैम लगी हुई है पढ़ाने, राइट, क्रैश कोर्सेज में स्केड्यूल बन जाएगा बच्चों, आपका टेस्ट आपको मिल जाएंगे. तो एक बार सिर्फ क्रैश कोर्स दिखा देते हैं सो दैट दीज किड्स नो व्हाट टू डू. यस एवरीवन, इसको रिफ्रेश कर लेते. तो ये रहा आपका क्रैश कोर्स, VD नीट आपका कोड है एंड VDNT.in/NEET CC पे जाना है. Immediately $2,000 हो जाएंगे. कैसे जाना है? Description box में दिया हुआ है. और we ignite क्या है? ये तो आप देखते ही रहो. Yes, ये अब नहीं play होगा, ये आज आने वाला है trailer. तो आप देखेगा और उसमें guess करके बताइएगा. शाम को मैं क्या करने वाली हूँ बच्चों? आज मैं one shot discuss करने वाली हूँ आपका पूरा plant kingdom. Don't miss it. Sharp at 5:00. Right? So sharp at 5:00, I'm going to do the one shot plant kingdom which is there. And ye jo lecture hai, itna kuch kaise manage karna hai ek saath, sharp at 9:00. So bye, take care.